हॅलो एव्हरी वन वेलकम टू माय चॅनल लर्न इंग्लिश बिंग्लिश मराठीतून इन धिस सिरीज आय हॅव बिन अपलोडिंग दी मोस्ट कॉमनली यूज्ड वर्ब्स इन अॅन अल्फाबेटिकल ऑर्डर विथ देअर मिनिंग इन मराठी अँड हिंदी अलॉग विथ देअर वेरियस फॉर्म्स ह्या मालिकेमध्ये मी इंग्रजीमध्ये नियमित वापरली जाणारी क्रियापदे व त्यांची विविध रूपे अक्षरक्रमानुसार त्यांच्या मराठी आणि हिंदी अर्थासह सांगायला सुरुवात केली आहे ये मालिका के अंतर्गत मैंने अंग्रेजी में नियमित रूप से प्रयोग में आने वाली क्रियापदे और उनके अलग अलग रूप अक्षर क्रम से उनके मराठी और हिंदी अर्थ के सहित बताना शुरू किया है टिल नाउ आई हैव कवर्ड फिफ्टी वर्ब्स स्टार्टिंग विद ए आतापर्यंत मी ए ने शुरू होना पन्ना क्रियापद समावेश केला है मैंने अब तक ए से शुरू होने वाले 50 क्रियापद शामिल किए हैं लेट्स स्टार्ट विद बी चला बी ची शुरुआत करूया चले हम बी ही बी की शुरुआत करते हैं आई हैव आइडेंटिफाइड सेवेंटी वर्ब्स स्टार्टिंग विद बी मी बी ने शुरू होने सत्तर क्रियापद शोधली मैंने बी से शुरू होने वाले सत्तर क्रियापद ढूंढे हैं लेट्स रिवाइज वन्स मीनिंग ऑफ वर्ड्स लाइक इन्फिनेटिव्ह सिंपल प्रेझेंटेन्स थर्ड सिंग्युलर ऑर ऑरेंट पार्टिसिपल सिंपल पास्ट अँड पास्ट पार्टिसिपल एकदा पुढे वापरलेल्या काही शब्दांची उजळणी करूया इन्फिनेटिव्ह मूळ क्रियापद सिंपल प्रेझेंटेन्स म्हणजे आय यू वी दे साठी वापरण्याचं साध्या वर्तमान काळातील रूप थर्ड सिंग्युलर म्हणजे ही शी साठी वापरण्याचं साध्या वर्तमान काळातील रूप जेरांड ऑर प्रेझेंट पार्टिसिपल म्हणजे नाम म्हणून किंवा चालू काळातील सर्व कर्त्यांसाठी म्हणजे आय यू वी दे ही शी साठी वापरण्याचं रूप सिम्पल पास्ट म्हणजे सर्व कर्त्यांसाठी साध्या भूतकाळात वापरण्याचं तसंच पास्ट पार्टिसिपल म्हणजे सर्व कर्त्यांसाठी पूर्ण काळात वापरण्याचं रूप आगे आने वाले कुछ शब्दों का जल्दी से अर्थ याद कर लेते हैं जैसे इन्फिनेटिव यानी क्रिया का साधारण रूप सिंपल प्रेजेंटेंस यानी साधारण वर्तमान काल में आई यू वी दे के लिए प्रयोग में आने वाला रूप थर्ड सिंगुलर यानी साधारण वर्तमान काल में ही शी इट के लिए प्रयोग में आने वाला रूप जरांड और पार्टिसिपल यानी नाम के तौर पर अपूर्ण काल में सब कर्ताओं के लिए यानी आई यू दे साधारण भूतकाल में सबकर्ताओं के लिए प्रयोग में आने वाला रूप और पास्ट पार्टिसिपल यानी पूर्ण काल में सब कर्ताओं के लिए प्रयोग में आने वाला रूप सो लेट स्टार्ट सीरियल नंबर वर्ब वन इन्फिनेटिव टू बैक बी ए सीके मे मराठी मीनिंग मागे सरकने एखादी गोष्ट मागे सरकने पाठ हे पाठिंबा देने हिंदी मीनिंग पीछे हटना वस्तु को पीछे हटाना पीठ करना किसी को समर्थन करना सिंपल प्रेजेंट बैक बी ए सीके थर्ड सिंगुलर बैक्स बी ए सी के एस और प्रेजेंट पार्टिसिपल बैकिंग बी ए सी के आई एन सिंपल पास्ट बैक्ट बी ए सी के ई पास्ट पार्टिसिपल बैक्ट बी ए सी के ई टू टू बेक बी ए के ई टू बेक मे ओवन मध्य गैस वर कोरड्या उष्णतेने भाजणे हिंदी मीनिंग चूल्हे में या अवन में सूखे ताप से पकाना या सेकना सिंपल प्रेजेंट बेक बीए केई थर्ड सिंगुलर बेक्स बीए केड और प्रेजेंट पार्टिसिपल बेकिंग आई एनजी सिंपल पास्ट बेक्ड पास्टी पास्ट पार्टिसिपल बेक्ड बीए केईडी थ्री टू बैलेंस B A L A N C E मराठी मीनिंग तोल कि समतोल राखने हिंदी मीनिंग हिंदी मीनिंग संतुलन की स्थिति में रखना सिंपल प्रेजेंट बैलेंस B A L A N C E थर्ड सिंगुलर बैलेंसेस B बी एल ए एन सी ई एस जरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल बैलेंसिंग B A L A N C I N G

जेरण और प्रेजेंट पार्टिसिपल बैनिंग बी ए डबल एन आई एन जी सिंपल पास्ट बैंड बी ए डबल एन पार्टिसिपल बैंड बी ए डबल एन ईडी फाइव टू बैंग, बैग बीएनजी टू बैंग, बैंग मराठी मीनिंग एखाद गोष्टी जोर आघात करत आवाज करने, कर अचानक एखाद गोष्टी आदलने हिंदी मीनिंग किसी पर जोर से प्रहार करते हुए तेज आवाज करना या अचानक किसी से टकरा जाना सिंपल प्रेजेंट बैंग बी एन जी थर्ड सिंगुलर बैंग्स बी ए एन जी एस जरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल बैंगिंग बी एन जी आई एन जी सिंपल पास्ट बैंक बी ए एन जी ई डी पास पार्टिशल बैग्ड बीएएन जीई डी सिक्स टू बेर बीईएआर मराठी मीनिंग सहन कर जोखिम पत्करण एखाद गोष्टी का भार सहन कर मुला जन्म देने हिंदी मीनिंग सहन करना दायित्व लेना किसी का भार वहन करना संतान को जन्म देना सिंपल प्रेजेंट बेर बीई ए आर थर्ड सिंगुलर बेर्स बीई ए आर एस जेरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल बेरिंग ए आर आई एन जी सिंपल पास्ट बोर बीओ ई, पास्ट पार्टिसिपल बोर्न बीओ आर एन ई, सेवन टू बार्गेन बी ए आर जी ए आई एन मराठी मीनिंग घाघासी करने हिंदी मीनिंग भाव करना मोलतोल करना सिंपल प्रेजेंट बार्गेन बी ए आर जी ए आई एन थर्ड सिंगुलर बार्गेन्स बी ए आर जी ए आई एन एस जेरेंड और प्रेजेंट पार्टिसिपल बारगेनिंग बी ए आर जी ए आई एन आई एन जी सिंपल पास्ट बार्गेन्ड बी ए आर जी ए आई एन ई डी पास पार्टिसिपल -E s e To base, Marathi टू बेस मरा मध्यवर्ती ठिकाण ठिकाण मध्यवर्ती हिंदी मीनिंग स्थल बनाना सिंपल प्रेजेंट बेसिस s थर्ड -E सिंग्युलर सॉरी सिंपल प्रेजेंट बेस बी ए एस सी थर्ड सिंगुलर बेसिस बी ए एस सी एस जेरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल बेसिंग बी ए एस आई एन जी सिंपल पास बेस्ड बी ए एस ई डी पास पार्टिसिपल बेस्ड बी ए एस ई डी नाइन टू बैट बी ए टी टू बैट मराठी मीनिंग फलंदाजी करने हिंदी मीनिंग बल्लेबाजी करना सिंपल प्रेजेंट बैट बीएटी थर्ड सिंग्युलर बैट्स बीएटीएस जेर और बैटिंग बीए डबल टी आई एनजी पास बीए डबल टी ईडी पास पार्टिसिपल बैटेड बीए डबल टीईडी टेन टू बेद बीएटीए ची मराठी मीनिंग आंघो करनी हिंदी मीनिंग स्नान करना सिंपल प्रेजेंट बेद बीए टीएच थर्ड सिंग्युले बीएटीएचरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल पार्टिसपल बांगीएटीएचनजी सिंपल पास्ट बीएटीएच पास्ट पार्टिसिपल पार्टिसपल बीएटीएच बै हार्ड थैंक्स फॉर बाय फॉर नाउ.